अगर आप एक नया एसी खरीदने वाले हो और अगर आप ऑलरेडी एसी यूज कर रहे हो तो ये जो वीडियो है काफी इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग होने वाला है। यहाँ पर हम एसी के साथ कुछ कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक देखना। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला आइकन को दबा के ऑल सेलेक्ट करके इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो। एंड अगर आप वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो एंड शेयर भी कर सकते हो। बाय द वे, बेस्ट बाय लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, तो जरूर से डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करके देखो। तो ये सब जो प्रॉब्लम है कभी ना कभी एसी के साथ आप जो है फेस कर सकते हो। सबसे पहले जो कॉमन प्रॉब्लम है वो है एसी जो है आप ऑन कर रहे हो, एसी को जो है यहाँ पर पावर दे रहे हो, फिर भी जो है एसी ऑन नहीं हो रहा है। तो ये जो इशू है काफ़ी हद तक कॉमन है। तो मेनली इस इशू के पीछे मेन जो रीज़न है वो है जो सर्किट है वो पर ब्रेक हो गया है और जो वायरिंग है उसमें कोई फॉल्ट देखने को मिल रहा है। तो नॉर्मली अगर आप एसी को पावर देते हो, एसी को ऑन करते हो, तो एसी का जो डिस्प्ले है उसमें जो है एरर कोड शो करता है। तो अगर एसी ऑन नहीं हो रहा है, डिस्प्ले ऑन नहीं हो रहा है, तो शायद एसी में जो है पावर नहीं जा रहा है, एसी में जो है करंट नहीं जा रहा है, इसके वजह से एसी जो है ऑन नहीं हो रहा है, क्योंकि सर्किट जो है पर ब्रेक हो गया है और जो वायरिंग है उसमें कोई फॉल्ट देखने को मिल रहा है। तो मेक श्योर करना अगर कोई इस तरह से प्रॉब्लम हो तो उसे फिक्स करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर मेनली अगर एसी में कोई प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पर एसी का जो डिस्प्ले है उसमें जो है एरर कोड देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट, अगर एसी का जो गैस है अगर काफ़ी ज़्यादा कम है तब आपको जो है यहाँ पर कुछ कुछ इशू देखने को मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पर रेफ्रिजरेंट लीक का जो प्रॉब्लम है एक काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। अगर जो एसी में लो गैस देखने को मिलता है, लो गैस लेवल है, तो एसी का जो कूलिंग है यहाँ पर कम हो जाएगा, प्लस जो कंप्रेसर है उसमें भी जो है इशू देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर रेगुलरली एसी को मेंटेन करना काफ़ी ज़रूरी है। एंड अगर एसी में जो है लो गैस का जो इशू देखने को मिल रहा है तो आपको डेफिनेटली जो गैस है उसे रिफिल करना चाहिए। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है कॉमन है। अगर एसी में लो गैस का जो इशू देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर कूलिंग जो है यहाँ पर कम हो जाएगा, कूलिंग एफिशिएंसी जो है पर कम हो जाएगा। एंड जो कंप्रेसर है वो लगातार जो है काम करेगा, इससे जो है कंप्रेसर में जो है ज़्यादा लोड देखने को मिलेगा एंड कंप्रेसर के साथ भी इशू देखने को मिल सकता है। तो मेक श्योर अगर गैस जो है कम हो गया है एसी के साथ तो उसे जो है रिफिल करना ज़रूरी है। नेक्स्ट, अगर एसी जो है कंटिन्यू यहाँ पर काम कर रहा है तब जो है इशू देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर एसी जो है कंटिन्यू काम कर रहा है इसका मतलब है जो आइडियल टेम्परेचर आपने सिलेक्ट किया है उसे यहाँ पर मैच करने की कोशिश कर रहा है। एंड इसके वजह से जो कंप्रेसर है उसे लगातार यहाँ पर काम करना पड़ रहा है। तो अगर आप लगातार इसे यूज़ करते हो तो मेक श्योर करना यहाँ पर जो एयर फिल्टर हो वो हर 2 वीक के बाद क्लीन करना चाहिए। एयर फिल्टर में जो है डस्ट पार्टिकल जो है पर कलेक्ट होता है एंड इससे जो है एयर फ्लो एंड एनर्जी एफिशिएंसी दोनों में जो है प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। एंड क्लीन एयर फिल्टर के साथ जो है आपको बेटर कूलिंग, बेटर एनर्जी एफिशिएंसी एंड इलेक्ट्रिसिटी बिल भी यहाँ पर जो है रिड्यूस हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप लगातार इसको यूज़ करते हो तो मेक श्योर करना जो एयर फिल्टर्स है उसे हर 2 वीक के बाद जो है यहाँ पर क्लीन करना चाहिए। नेक्स्ट, यहाँ पर जो कैपेसिटर फेलियर है ये भी काफ़ी हद तक जो है पर कॉमन हो गया है। बेसिकली कैपेसिटर जो है मोटर को जल्दी से स्टार्ट करने के लिए हेल्प करता है। अगर कैपेसिटर जो है यहाँ पर फेल हो गया है तो यहाँ पर मोटर जो है शायद स्टार्ट ना हो, और अगर स्टार्ट भी हो यहाँ पर फुल स्पीड में काम ना करे तो यहाँ पर कैपेसिटर फेलियर का जो प्रॉब्लम है काफ़ी हद तक कॉमन है। एंड बीच बीच में अगर आप रेगुलर मेंटेनेंस करते हो तो आपको यहाँ पर डेफिनेटली ये सभी जो इशू है पहले ही शायद मालूम चल सकता है। तो यहाँ पर कैपेसिटर फेलियर का जो प्रॉब्लम है देखने को मिल सकता है। कैपेसिटर फेलियर अगर होता है तो यहाँ पर जो आउटडोर यूनिट का जो फ़ैन है शायद काम ना करे, स्टार्ट ना हो, और इंडोर यूनिट का जो फ़ैन है शायद स्टार्ट ना हो, काम ना करे। तो सिंपली जो कैपेसिटर है उसे जो है यहाँ पर रिप्लेस करना पड़ेगा। नाउ यहाँ पर अगर आप एसी को जो है यहाँ पर बार बार ऑन ऑफ करते हो तभी आपको जो है पर इशू देखने को मिल सकता है बेसिकली। तो यहाँ पर अगर आप जो है
एसी को ऑन करते हो उसके कुछ टाइम के बाद बंद कर दोगे, उसके बाद फिर से ऑन करोगे तो यहाँ पर जो कंप्रेसर है उसके ऊपर जो है यहाँ पर इशू देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंप्रेसर यहाँ पर ऑन होता है उसके बाद ऑफ होता है। इससे जो है यहाँ पर कंप्रेसर के साथ भी फॉल्ट देखने को मिल सकता है। प्लस यहाँ पर अगर एसी अपने आप ही जो है पर ऑन ऑफ हो रहा है तो इसका मतलब है जो है एयर फिल्टर गंदा है और यहाँ पर जो है कंप्रेसर के साथ कोई इशू हो सकता है। नेक्स्ट जो इशू है काफ़ी हद तक कॉमन है, यहाँ पर जो इंडोर यूनिट के ऊपर जो कॉयल है वो यहाँ पर फ्रोजन हो जाता है, बर्फ की तरह हो जाता है। तो यहाँ पर फ्रोजन कॉयल का जो इशू है ये भी काफ़ी हद तक जो है पर कॉमन है। बेसिकली अगर आप जो है जो गैस लेवल है अगर काफ़ी कम है, प्लस जो है अगर एयर फ्लो नहीं हो पा रहा है तो यहाँ पर फ्रोजन कॉयल का जो इशू है देखने को मिल सकता है। इसके साथ जो कूलिंग कैपेसिटी एंड जो एयर फ्लो है यहाँ पर कम हो जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके एसी के साथ जो है फ्रोजन कॉयल का जो इशू देखने को मिल रहा है तो डेफिनेटली सर्विस सेंटर को कॉल करके ये जो इशू है आप इसके बारे में बता सकते हो। तो फ्रोजन कॉयल का जो इशू है काफ़ी हद तक कॉमन है। इसमें जो है कूलिंग कैपेसिटी कम हो जाता है, रूम जो है जल्दी से ठंडा नहीं होता है और लंबे टाइम तक जो है यहाँ पर कंप्रेसर चलता रहता है एंड बेटर एयर फ्लो नहीं देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो इशू है काफ़ी हद तक जो है देखने को मिलता है यहाँ पर ड्रेनेज पाइप के साथ इशू। तो अगर ड्रेनेज पाइप जो है यहाँ पर ब्लॉक हो जाता है तो यहाँ पर जो मॉइस्चर से और जो वाटर है यहाँ पर बाहर नहीं जा सकता है इंडोर यूनिट के साथ। तो यहाँ पर ड्रेनेज पाइप के साथ अगर इशू देखने को मिलता है तो जो वाटर लीकेज का भी जो है प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। तो मेक श्योर करना ड्रेनेज पाइप अगर ब्लॉक है तो उसे जो है यहाँ पर हटाना चाहिए एंड प्रॉपर जो है यहाँ पर मेंटेन करना चाहिए ड्रेनेज पाइप को। ड्रेनेज पाइप के साथ जो इंडोर में जो मॉइस्चर्स है वो यहाँ पर रिमूव हो जाता है तो ड्रेनेज पाइप के साथ भी इशू देखने को मिल सकता है एंड प्रॉपर मेंटेनेंस करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो इशू है यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी के साथ भी इशू देखने को मिल सकता है, इलेक्ट्रिकल इशू है। तो अगर वायरिंग के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, अगर लूज कनेक्शन हो और अगर डैमेज वायर देखने को मिले तब भी दोस्तों यहाँ पर जो है एसी के साथ जो है इशू देखने को मिल सकता है। एंड यहाँ पर कंप्रेसर फेल्योर का भी इशू देखने को मिलता है। तो यहाँ पर अगर कंप्रेसर जो है लगातार काम कर रहा है, ओवर हीटिंग का इशू देखने को मिल रहा है और अगर कोई भी यहाँ पर लो गैस का इशू है तो यहाँ पर कंप्रेसर के साथ भी फेल्यूर का जो इशू है देखने को मिल सकता है। एंड यहाँ पर फैन प्रॉब्लम भी देखने को मिलता है। कुछ टाइम जो एसी के साथ जो फैन है यहाँ पर काम नहीं करता है एंड एसी का फैन अगर काम नहीं करेगा तो आपको बेटर एयर फ्लो देखने को नहीं मिलेगा, प्लस कूलिंग एफिशिएंसी भी यहाँ पर रिड्यूस हो जाएगा, प्लस आपको नॉइज भी देखने को मिल सकता है। तो फैन के साथ भी प्रॉब्लम देखने को मिलता है। प्लस यहाँ पर इंस्टॉलेशन अगर बढ़िया तरीके से ना हो फिर भी आपको जो है अलग अलग इशू देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि जो है आपको ज़्यादा जो है एनर्जी कंजम्पशन देखने को मिल सकता है, ज़्यादा यहाँ पर जो है कूलिंग ना कर पाए। तो जो इंस्टॉलेशन है वो अच्छे से होना चाहिए, अगर इंस्टॉलेशन सही तरीके से ना हो तो आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। एंड अगर आप रेगुलर मेंटेनेंस करोगे, एयर फिल्टर को अगर आप रेगुलर क्लीन करोगे, प्लस जो आउटडोर यूनिट है उसे अगर आप रेगुलर क्लीन करते हो, इवन इंडोर यूनिट का जो कॉयल है इसे अगर आप रेगुलर क्लीन करोगे तो आपको जो है बेटर परफॉर्मेंस एंड आपको बेटर एफिशिएंसी, बेटर कूलिंग देखने को मिल जाएगा। तो ये सभी कॉमन प्रॉब्लम है जो कि एसी के साथ देखने को मिल सकता है। बाकी अगर आपने यहाँ पर ये सभी इशू को फेस किया है, इसमें से कौन सा इशू को आपने फेस किया है आप जरूर से कमेंट करके बताना एंड वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।